आज से तकरीबन 44 साल पहले 5 सितंबर 1977 को नासा ने स्पेस प्रोब इंटरस्टेलर स्पेस के लिए रवाना किया। स्पेस प्रोब सोलर सिस्टम और यूनिवर्स की जानकारी हमें दे रहा है। 2012 में इंटरस्टेलर स्पेस में दाखिल होते ही एक दिन नासा के साइंटिस्ट को ऐसा सिग्नल रिसीव हुआ जो सबके रोंगटे खड़े करने वाला था। उस सिग्नल को डिकोड करने के बाद ऐसी अजीबोगरीब आवाज साइंसदानों को मिली जो कि साइंसदानों के रोंगटे खड़े कर दिए। ये आवाज अर्थ से 1400 करोड़ किलोमीटर रिकॉर्ड की गई थी। ये आवाज ना तो खत्म हो रही थी और ना ही कम। ये चीज रिसर्चर का दिमाग चकरा दी। ये बात तो कंफर्म है कि हमारे सोलर सिस्टम के अंदर ऐसी ताकत जरूर छुपी हुई है जो ये आवाज की वजह बन रही है।